Good morning dear students, welcome to Chauhan classes. Today we are going to revise our plus one class first lesson, Portrait of a Lady. You have learnt it well, so be ready and test yourself. Question number one, what was hard to believe? Kis baat ka yakin karna mushkil tha? A. The author's grandmother had been pretty. B. That she had a husband. C. Both A and B. And D. None of the above. The right answer is option C. Both A and B. Next question. Where did the grandfather's portrait hang? Dada ji ki tasveer kahan latka rakhi thi? Option A. In grandmother's room. B. In writer's room. C. In the balcony. Or D. In drawing room above mantelpiece. The right answer is option D. In drawing room above mantelpiece. Next question. The grandfather in the portrait looked. Dada ji tasveer mein kaise dikhte hain? Option A. At least 60 years old. B. At least 100 years old. C. At least 80 years old. And D. At least 120 years old. The right answer is option B. At least 100 years old. Next question. The grandmother was. Grandmother ka jo stature hai, kad kaathi hai, wo kaisi hai? Option A. Tall, lean and straight. B. Short, fat and slightly bent. C. Tall, fat and straight. And D. Short, lean and bent. The right answer is option B. Short, fat and slightly bent. Next. Why did the writer say she couldn't have grown older? Lekhak ne aisa kyun kaha ki dadi isse jyada boodhi nahi ho sakti thi? Option A. She stayed at the same age for 25 years. B. She was going to die. C. She couldn't grow old. And option D. None of the above. The right answer is option A. She stayed at the same age for 25 years. Next. Why did she keep her hand resting on her waist? Dadi ma apna ek haath apni kamar par kyun rakhti thi? Option A. To dance. B. It was her habit. C. To balance her stoop. Or D. To pose for photo. The right answer is option C. To balance her stoop. Next. Her lips constantly moved in. Uske honth lagatar bolte rehte the kya? A. Inaudible songs. B. Inaudible prayers. C. Inaudible abuse. Or D. Inaudible backbiting. The right answer is option B. Inaudible prayers. Next question. Who used to wake the writer up in the morning? Lekhak ko subah morning mein kaun jagaya karta tha? Option A. The priest. B. His father. C. His friends. Or D. His grandmother. The right answer is option D. His grandmother. Next. Why did she say her morning prayer while preparing the writer for school? जब वो लेखक को स्कूल के लिए तैयार करती थी तो वो अपनी मॉर्निंग प्रेयर्स क्यों बोलती थी? ऑप्शन ए. इट वॉज अ नाइस प्रेयर. बी. सो दैट ही वुड लिसन एंड लर्न इट बाय हार्ट. सी. द राइटर लाइक्स द प्रेयर. और डी. सी वॉन्ट्स टू अनॉय हिम. राइट आंसर इज ऑप्शन बी. सो दैट ही वुड लिसन एंड लर्न इट बाय हार्ट. नेक्स्ट. वेयर डिड द राइटर्स पेरेंट्स लीव? लेखक के माता पिता कहाँ चले गए? ऑप्शन ए. इन फॉरेन. बी. टू लिव इन अनदर विलेज. सी. टू लिव इन फॉरेस्ट. और डी. टू लिव इन सिटी. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी. टू लिव इन सिटी. व्हाट डिड द राइटर ईट इन ब्रेकफास्ट? लेखक ब्रेकफास्ट में क्या खाता था? ऑप्शन ए. ब्रेड एंड बटर.
बी केक एंड पुडिंग, सी स्टेल थिक चपातीज विद बटर एंड ऑप्शन डी नथिंग. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी स्टेल थिक चपातीज विद बटर. नेक्स्ट, व्हाई डिड द ग्रैंड मदर कैरी सेवरल स्टेल चपातीज विद हर. दादी माँ अपने साथ कुछ बासी रोटियां क्यों रखती थी. ऑप्शन ए फॉर विलेज डॉग्स, बी फॉर टेम्पल्स प्रीस्ट, सी फॉर राइटर्स फ्रेंड्स और डी फॉर लंच. द राइट आंसर इज ऑप्शन ए फॉर विलेज डॉग्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, द राइटर्स स्कूल वॉज अटैच्ड टू. लेखक का स्कूल किस से जुड़ा हुआ था, किसके पास था. ऑप्शन ए हॉस्पिटल, बी गुरुद्वारा, सी चर्च और ऑप्शन डी टेम्पल. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी टेम्पल. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डिड द ग्रैंड मदर डू ड्यूरिंग राइटर्स स्कूल टाइम. जब लेखक स्कूल में होता था तो उस समय दादी माँ क्या करती थी. ऑप्शन ए सी चैटेड विद फ्रेंड्स, बी सी यूज टू स्लीप, सी सी रिमेंड बिजी इन हाउस कोर्स एंड डी सी यूज टू रीड स्क्रिप्चर्स इन द टेम्पल. आंसर इज ऑप्शन डी सी यूज टू रीड स्क्रिप्चर्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाई डिड द विलेज डॉग्स फाइट विद ईच अदर. गांव के कुत्ते आपस में एक दूसरे से क्यों लड़ते थे. ऑप्शन ए इट वॉज देयर पास टाइम, बी फॉर द चपातीज द ग्रैंड मदर थ्रू एट देम, सी दे डिड नॉट लाइक ईच अदर और डी नोबडी न्यू. द ऑप्शन इज आंसर बी फॉर द चपातीज द ग्रैंड मदर थ्रू एट देम. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन डिड द राइटर्स पेरेंट्स सेंड फॉर देम. लेखक के माता पिता ने उन्हें शहर कब बुलाया. ऑप्शन ए when they settled in the city, b when the writer grew up, c when the grandmother grew old or option d none of the above. The right answer is option a when they settled in the city. Next, where did the writer go to school in the city. Shahar mein lekhak school kahan jata tha. Option a in temple, b in primary school, c इन गुरुद्वारा और ऑप्शन डी इन इंग्लिश स्कूल. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी इन इंग्लिश स्कूल. नेक्स्ट, व्हाट मेड ग्रैंड मदर अनहैप्पी. दादी माँ किस चीज से दुखी हो गई, उदास हो गई. ऑप्शन ए शी डिड नॉट लाइक द टीचिंग ऑफ द इंग्लिश स्कूल, बी शी कुडंट हेल्प हिम इन हिज स्टडी, सी बोथ ए एंड बी और ऑप्शन डी नन ऑफ द अबव. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी बोथ ए एंड बी. नेक्स्ट, अकॉर्डिंग टू द ग्रैंड मदर म्यूजिक वॉज. दादी माँ के अनुसार जो संगीत है वो ऑप्शन ए मोनोपोली ऑफ हार्लट्स एंड बैगर्स, बी नॉट फॉर जेंटल फॉक, सी फूड फॉर सोल और ऑप्शन डी बोथ A and B. The right answer is option D, both A and B. Next question, the common link of friendship between the grandmother and the author snapped. दादी माँ और लेखक के बीच जो एक दोस्ती का रिश्ता था वो टूट गया, कब. Option A when the author grew up, option B when he went to university, C when he got new friends or option D when he stopped talking with her. And the answer is option B when he went to university. Next question, what did the grandmother do from sunrise to sunset. Dadi maa subah se lekar sham tak kya karti thi. Option A she used to spin and recite prayers, B she used to sleep, C she used to listen old songs or D watched old movies. The right answer is option A, she used to spin and recite prayers. Next, what used to be the happiest time for the grandmother. Dadi maa ke liye sabse khushi ka samay
कौन सा होता था? ऑप्शन ए व्हेन शी यूज्ड टू स्पिन, बी व्हेन शी रिसाइटेड प्रेयर्स, सी व्हेन शी यूज्ड टू फीड स्पैरोज एंड डी व्हेन शी यूज्ड टू टेक लंच। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी व्हेन शी यूज्ड टू फीड स्पैरोज। नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉर हाउ मच टाइम द ऑथर वाज अब्रॉड, लेखक कितने समय के लिए विदेश में रहा? ऑप्शन ए 2 years, बी 3 years, सी 5 years और ऑप्शन डी 10 years। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी फॉर 5 years। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाई डिड द ऑथर गो अब्रॉड, लेखक विदेश गया क्यों था? ऑप्शन ए फॉर फर्दर स्टडीज, बी टू सेटल देयर, सी ऑन ए लॉन्ग टूर और डी फॉर मैरिज। द राइट आंसर इज ऑप्शन ए फॉर फर्दर स्टडीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वाज द फर्स्ट टाइम शी डिडंट प्रे, वो कौन सा समय था जब दादी ने पहली बार अपनी प्रेयर्स छोड़ दी? ऑप्शन ए व्हेन शी स्टार्टेड स्मोकिंग, बी व्हेन शी लॉस्ट हर स्क्रिप्चर, सी व्हेन द ऑथर रिटर्न्ड फ्रॉम अब्रॉड और डी व्हेन द ऑथर्स पेरेंट्स आस्क्ड हर टू क्विट प्रेयर्स। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी व्हेन द ऑथर रिटर्न्ड फ्रॉम अब्रॉड। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन शी हैड फीवर शी टोल्ड अस, जब उसे बुखार था तो दादी माँ ने लेखक को क्या बताया उसके परिवार को? ऑप्शन ए शी वुड नॉट टेक मेडिसिन, बी इट वॉज नॉट हार्ड फीवर, सी शी वुड रिकवर और ऑप्शन डी हर एंड वॉज नियर। द आंसर इज ऑप्शन डी हर एंड वॉज नियर। नेक्स्ट, व्हेन दे वेंट टू हर रूम इन इवनिंग आफ्टर हर डेथ दे सा, जब लेखक के परिवार के सदस्य दादी की मौत के बाद उसके कमरे में गए तो उन्होंने क्या देखा? ऑप्शन ए शी वॉज अलाइव, बी देर वॉज नो वन, सी देर वर थाउजेंड्स ऑफ स्पैरोज और ऑप्शन डी नथिंग। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी देर वर थाउजेंड्स ऑफ स्पैरोज। नेक्स्ट, हु थ्रू ब्रेड क्रम्स टू द स्पैरोज दैट डे, उस दिन चिड़ियाओं को रोटी के टुकड़े किसने डाले? ऑप्शन ए द राइटर, बी द राइटर्स फादर, सी द राइटर्स मदर और डी देयर मेड। द आंसर इज ऑप्शन सी द राइटर्स मदर। नेक्स्ट, व्हाई डिडंट द स्पैरोज ईट ब्रेड क्रम्स, उस दिन चिड़ियाओं ने रोटी के टुकड़े क्यों नहीं खाए? ऑप्शन ए They didn't want to eat, B they were not hungry, C they wanted to eat from grandmother's hand or option D they mourned the grandmother's death. And the answer is option D they mourned the grandmother's death. Next, when they carried the grandmother's corpse off the sparrows, जब वे दादी माँ के मृत शरीर को ले गए तो चिड़ियाओं ने क्या किया? ऑप्शन ए दे रिमेंड देयर, दे फ्लू अवे क्वाइटली, सी दे स्टार्टेड चर्पिंग और डी दे स्टार्टेड ईटिंग ब्रेड क्रम्स। द राइट आंसर इज ऑप्शन बी दे फ्लू अवे क्वाइटली। नेक्स्ट एंड लास्ट, हु रोट द लेसन, द लेसन किसने लिखा? ऑप्शन ए विलियम सरोयन, बी एलिजाबेथ जेनिंग, सी खुशवंत सिंह और ऑप्शन डी जसवंत सिंह। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी खुशवंत सिंह।